कराची में बारिशों के साथ साथ समुद्री तूफान की इत्तलात ने शहरियों में खौफ और हरास फैला दिया था। महकमा मौसमियात ने तूफान की अफवाहों को मुस्तरद कर दिया और महज बारिशों की पेशगोई कर दी। र्यूमर्स ये उड़ गई है कराची में कि समंदर में कोई तूफान बन गया जो कराची को हिट करने जा रहा है। समंदर में कोई तूफान नहीं है। ये एक लो प्रेशर एरिया है जो इंडिया के ऊपर से होता हुआ हमारे पास पहुंचा है। इसको तो इंडियन गुजरात पर मौजूद है। कल इसने बम्बई में बहुत अच्छी बारिश दी है और अब ये हमारे इलाके में भी बारिश दे रहा है। कराची वालों के लिए तूफान का खतरा टलने की खुशखबरी आ गई, लेकिन वक्फे वक्फे से होने वाली बारिशों ने शहर कायद में जाबजा पानी जमा कर दिया। नागिन चौरंगी से पावर हाउस चौरंगी तक 2 किलोमीटर इलाका सैलाब की तस्वीर बन गया। शहर में इमरजेंसी के बावजूद इंतजामिया गायब और सूरत हाल कंट्रोल से बाहर। बारिश और पाइपलाइन फटने से पानी इकट्ठा हुआ मगर निकासी का कोई इंतजाम नहीं। सरजानी टाउन आने और जाने वाला रास्ता ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया गया। बारिश के बाइस कई ग्रिड स्टेशन ट्रिप करने से मुख्तलिफ इलाकों में बिजली गायब हो गई। मलीर, कोरंगी, नाजिमाबाद, नॉर्थ कराची, सरजानी टाउन, PCH सोसाइटी, गुरु मंदिर, मॉडल कॉलोनी, गुलशन इकबाल, सोहराब गोच और गुलबर्ग में बिजली की सप्लाई मुअत्तल, जिससे शहरियों को शदीद परेशानी का सामना है।